मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है तो मशीन को आप लोग को इस तरह से नीचे कर लेना और यहाँ पे चेक करना है। ये बहुत ज़्यादा ढीले है जिसके कारण जो मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, तो आप लोग को इसे ढीला कर लेना है। ढीला कर लेने के बाद आप लोग को इसे स्क्रू ड्राइवर से इसे टाइट कर लेना है। जैसे ही आप इसे टाइट कीजिएगा आप लोग का जो प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो गया। मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है तो मशीन को आप लोग को इस तरह से नीचे कर लेना और यहाँ पे चेक करना है। ये बहुत ज़्यादा ढीले है जिसके कारण जो मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, आप लोग को इसे ढीला कर लेना है। ढीला कर लेने के बाद आप लोग को इसे स्क्रू ड्राइवर से इसे टाइट कर लेना है। जैसे ही आप इसे टाइट कीजिएगा आप लोग का जो प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो गया।